हेलो दोस्तों, अगर आपके मोबाइल पर कोई कॉल कर रहा है तो आपका फ़ोन नहीं बज रहा है, रिंगटोन नहीं बज रहा है, जिसके वजह से आपको पता नहीं चल पा रहा है कि दोस्तों आपके मोबाइल पर फ़ोन आ रहा है या नहीं आ रहा। तो अगर आपका जो मोबाइल जैसे आप पॉकेट में रखे हुए हैं तो आपको पता नहीं चल पा रहा है कि आपके जो मोबाइल जो है बज रहा है, घंटी आ रहा है, किसी का फ़ोन आ रहा है, या फिर दोस्तों आपका वाइब्रेट भी नहीं कर रहा है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको पूरा कंप्लीट जानकारी बताने वाला हूँ कि आप अपने इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स कर पाएंगे। चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों इसके लिए दोस्तों आप अपना मोबाइल की सेटिंग एप्लीकेशन इस तरीके से सेटिंग एप्लीकेशन ओपन कर लीजिएगा। और ओपन करने के बाद से दोस्तों आपके सामने नीचे के साइड देखेंगे कि यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाएगा साउंड एंड वाइब्रेशन, जो कि इस पे आपको क्लिक कर देना है। ठीक है दोस्तों। अब दोस्तों जब इस पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरीके से, अगर आपका जो यहाँ से दोस्तों यहाँ से इस तरीके से रिंगटोन अलार्म इस तरीके से होगा, अगर तो मेरे में तो ऑलरेडी ये फिक्स है, लेकिन आप में जो अगर इस तरीके से होगा या फिर दोस्तों आपका यहाँ पे इस तरीके से है, तो दोस्तों देखेंगे कि आपका यहाँ पे साउंड नहीं है। दोस्तों देख सकते हैं कि यहाँ पे साइलेंट मोड है। और यहाँ पे दोस्तों देखेंगे कि यहाँ पे साउंड का जो है आइकन है, यहाँ पे इस तरीके से कट टाइप का दिखाएगा। तो आपको क्या करना है कि आपको यहाँ से इसको अपने वॉल्यूम को इस तरीके से फुल कर लेना है। इस तरीके से यहाँ से इस तरीके से आपको इस तरीके से फुल करेंगे। जैसे करेंगे तो उसके बाद से दोस्तों आपका मोबाइल का साउंड का जो आवाज़ है इस तरीके से फुल हो जाएगा। ठीक है दोस्तों। अब इसके बाद से दोस्तों नीचे के साइड आप आएँगे तो दोस्तों देखेंगे कि यहाँ पर आपका ये जो ब जैसे बटन है वाइब्रेट फॉर कॉल्स, आपके मोबाइल पर जो है यहाँ पे ये ऑन नहीं होगा, बंद होगा। तो आपको इसको ऑन कर लेना है। और यहाँ पे वाइब्रेट ऑन टैब्स पे आपको मीडियम कर देना है। और वाइब्रेट इन साइलेंट मोड को इस तरीके से अगर बंद रहेगा तो आपको इसको इस तरीके से ऑन कर लेना है। और उसके बाद से दोस्तों आपको जो है यहाँ पे साउंड इफ़ेक्ट मिल जाएगा। यहाँ पर साउंड इफ़ेक्ट में आपको यहाँ पे दोस्तों देखेंगे कि हेडफ़ोन रिमोट बटन असाइन, और यहाँ से Xiaomi साउंड का ऑप्शन मिलेगा आपको। यहाँ पे Xiaomi साउंड का इस पे कुछ करना नहीं है, ये सब बस आपका ये फीचर है। अब इसके बाद से दोस्तों एडिशनल सेटिंग में आप देखेंगे तो यहाँ पर जो भी आप आपको सेटिंग करना चाहते हैं, मल्टीपल ऑडियो सोर्सेज कंट्रोल, नोटिफिकेशन साउंड, अगर नोटिफिकेशन नहीं आ रहा है तो उसको भी आप यहाँ से फिक्स कर पाएंगे। अगर एडजस्ट मीडिया साउंड इन मल्टीपल ऐप्स, इसको भी आप फिक्स कर पाएंगे। अगर टाइपिंग करने पे जो है आपका साउंड नहीं आ रहा है तो इसको चालू करना है, तो यहाँ पे टैप साउंड पे क्लिक कर देंगे तो आपका जो है टाइपिंग करने का साउंड इस पे सुनाई देगा इस तरीके से। अब इसके बाद से दोस्तों यहाँ से सारा सेटिंग हो चुका है, बस आपको और कुछ नहीं करना है। यहाँ से बस इस तरीके से देख लेना है और इस तरीके से आपको अपना जो है वॉल्यूम वगैरह जो है फुल कर लेना है। और यहाँ पे डू नॉट डिस्टर्ब पे दोस्तों इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ओनली डिवाइस इस लॉक, यहाँ पे अगर आप चाहते हैं कि कोई आपका जो है जैसे कॉल आप डू नॉट डिस्टर्ब पर लगा हुआ है, जैसे कि यहाँ पे इस तरीके से डू नॉट डिस्टर्ब पर जब लग जाता है तब भी जो है आपका जो मोबाइल का जो घंटी सुनाई नहीं देता है, तो इसको आपको इस तरीके से बंद कर देना है। जब इसको बंद कर देंगे उसके बाद से दोस्तों आपका जो है ये प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा। और उसके बाद से दोस्तों कोई भी कॉल करेगा तो आपका मोबाइल पे अच्छे से आपको मोबाइल पे आवाज़ आएगी, घंटी सुनाई देगी और आपका मोबाइल वाइब्रेट करेगा, जिसकी वजह से आपको पता चल जाएगा। अगर मोबाइल पॉकेट में भी है तब भी जो है आप जान पाएंगे कि आपके मोबाइल पर कॉल आ रही है। तो बस दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको जानकारी पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक करिए और चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर जरूर प्रेस करिएगा। मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।